आज मैं आपको ब्राउनिया अल्बा 200 ये दवा के बारे में थोड़ा बताएंगे। गर्मी की मौसम में धूल उड़ता है। ज़्यादा धूल उड़ने की वजह से बहुत से लोगों को धूल की एलर्जी है। और धूल की एलर्जी की वजह से सर्दी खांसी हो जाता है। इतना भयानक खांसी होता है, हल्का ताप बुखार भी आता है। खांसते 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 बहुत ही भयानक हालत हो जाता है, यानी गड़ा गड़ा कफ निकलता है और कफ के साथ हल्का सा रक्त निकलता है। वैसा धूल की एलर्जी की वजह से जो कफ निकलता है, खोखला खांसी होता है, उसको ठीक करने के लिए ये होम्योपैथी दवाई ब्राउनिया अल्बा 200 बहुत ही अच्छी दवाई है। ये दवाई गर्म पानी 1 कप गर्म पानी में 2 या 3 बूंद मिलाने का, दिन में 3 बार पीने का, खाना खाने से पहले। बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं।